अगर आपके बाइक में से पीछे से कोई आवाज़ आ रही है तो उसका सबसे बड़ा रीज़न रहता है ये इसका चेन सॉकेट। आपका जो चेन सॉकेट है ये जो चेन है वो मतलब ज़्यादा लूज़ भी नहीं होनी चाहिए। अगर ज़्यादा लूज़ है तो इसमें से काफ़ी ज़्यादा नॉइज़ आएगी और वो चेन के लिए भी हार्मफुल है। तो इसको टाइट करवा लीजिए और ये काम आप घर पे मत कीजिए, ये सर्विस सेंटर से कीजिए। और दूसरे इसका रीज़न रहता है ये चेन लूप। चेन को टाइम टू टाइम ल्यूब करते रहिए, मतलब इसकी चेन की लाइफ भी बढ़ेगी और आपको गियर शिफ्टिंग में भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। और इसका सेकंड, अगर गाड़ी से ब्रेक अप्लाई करने के बाद अगर प्रॉब्लम आती तो उसका मेन रीज़न रहता है आपके ब्रेक पैड। अभी ब्रेक पैड को चेक करने का सही तरीका है, ये देखिए यहाँ पे जो आपको दिख रहा है ना, ये ब्रेक पैड अंदर का, ये उसकी प्लेट है मेटल की और अंदर का ब्रेक पैड। तो आपके ब्रेक पैड को अच्छे से चेक कीजिए। अगर ब्रेक अप्लाई करने का आवाज़ आ रही मतलब आपके ब्रेक पैड घिस चुके हैं, आगे के भी और पीछे के भी।